हाँ, अभी मैं आपको जो जो मेडिसिन्स दिखाने वाला हूँ, तो इसमें होम्योपैथी में इससे भी अच्छे और भी मेडिसिन्स आते हैं। सबका अलग अलग, सब डॉक्टर्स के अलग अलग के हिसाब से वो बताते हैं। तो उस हिसाब से आप उनसे भी कंसल्ट करके वो यूज़ कर सकते हैं। मेरे पास जो जो मेडिसिन्स है जो मैं यूज़ करता हूँ, वो मैं आपको बता रहा हूँ एक नॉलेज पर्पस। और बाकी आप उनसे भी ये कर सकते हैं। ये मतलब ये जितने ये सामने जितने मेडिसिन दिख रहे हैं, ये ऑल बुखार रिलेटेड है। बुखार और कफ के लिए, मैंने सूखी काशी जैसा खांसी के लिए, बच्चों के लिए भी है, बड़ों के लिए भी है। होम्योपैथी मेडिसिन जो मैं अभी यूज़ करता हूँ पर्सनली, वो मैं आपको जस्ट बता रहा हूँ इन्फॉर्मेशन में। इसमें पैरासीटामोल जैसा, जैसे आपको कोई भी अभी, जैसे अभी के टाइम पे जो पेंडेमिक चल रहा है, उसमें भी आप जाते हैं डॉक्टर के पास, वो भी बोलते हैं कि आपको जैसे आप फैलाए ना, तो उसके लिए आपको दूर रहना है, मास्क पहने या तो दूर रहे, सेपरेशन हो जाए। और दवाई देते हैं पैरासीटामोल या तो बदन दर्द का, ये उल्टी यही सब दवाई देते हैं नॉर्मल कैजुअल। तो वही दवाई इसमें भी है। इसमें कुछ इम्यूनिटी डेवलप के भी दवाई है जो वो सजेस्ट करेंगे आपको अलग से, गिलोय ये सब, वो मैं आपको बताऊंगा। तो वो सब चीज़ अभी इसमें भी आप उसको कर सकते यूज, तो उससे आपको दोनों काम हो जाएगा, आपको पैरासीटामोल लेने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। ऐसा तो आप वही वही चीज़ अगर स्टार्टिंग में जैसे आपको थोड़ा भी गले में थोड़ा भी कुछ फील हुआ, तो आप कुछ ये किए, यूज़ किए, इससे आपको कोई इशू नहीं आएगा, पहले ही उसको ठीक कर लोगे। जस्ट जस्ट ऐसा, मतलब वो आपको जैसे अभी आधा घंटे में अंदर आप यूज़ कर लिए, तो आपका वो प्रॉब्लम सॉल्व हो गया, फिर वो आगे के स्टेप में आपको जाना ही नहीं पड़ा। तो आप कम से कम तो 1-2 दिन तो वेट करते ही हो कि इधर भी कोई चीज़ सोचने के लिए। तो उस सोचने के पहले ही अगर आप ये चीज़ कर लिए, तो आपको शायद सोचना भी नहीं पड़े। तो आपको मैं आपको दवाइयाँ बता दूंगा, आप उसका जो उसके ऊपर आपको जो ये चीज़ें हैं, आपको उसको सर्च कर सकते हो, डॉक्टर से आप सलाह ले सकते हो। और उसके बाद आप यूज़ कर भी सकते हो, नहीं भी कर सकते हो। बाकी दूसरा, हाँ, इस मेडिसिन के जो नाम होते हैं ना, थोड़ा अलग अलग रहते हैं। स्टार्टिंग में ये सुनने में भी थोड़ा अलग लगता है। तो पर वो जैसे पैरासीटामोल हम सुन सुन के आदत हो गया, तो वो ऐसा लगता है, चाहे वो दुश्मन भी हो, पर उसका नाम ज़्यादा सुन लेते हैं तो नॉर्मल लगता है, तो अपना लगने लगता है। तो ये भी आपको धीरे धीरे ऐसा वो नाम ये हो जाता है, उतना इशू नहीं है कुछ। गुड मॉर्निंग। आज सुबह सुबह मेरे घर पे सबका तबीयत खराब है। मेरी बच्ची का, वाइफ का, सब लोग खांस रहे थे। तो मैं सोचा कि मेरे पास जो भी अभी होम्योपैथी का मतलब बुखार और सर्दी खांसी के, मैं सबको निकाला, थोड़ा इम्यून डेवलप्ड ये टोटल, तो सबको मैंने अभी लगेगा इस टाइम पे यूज़ करना पड़ेगा। तो एक बार दवाई ले लेते, फिर वो तो अभी कभी कभी क्या है, टाइम पे मिलता भी नहीं है। तो ये पूरा जो देख रहे हैं, पूरा ही बुखार और सर्दी खांसी के लिए है। वो मैं आपको बता दूंगा क्या क्या है, किस काम के लिए कौन से टाइप पे यूज़ कर सकते हैं, और इसका और भी नॉलेज आपको इंटरनेट में भी मिल सकता है। पर नॉलेज क्या है, जो आप कोई डॉक्टर से ही लेना अच्छा रहता है। इंटरनेट में ऑनलाइन भी अगर आपको डॉक्टर से ही आप नॉलेज ले, ऑनलाइन भी डॉक्टर रहते हैं, ऐसा कोई ज़रूरत नहीं है, ऑनलाइन भी मिल सकते हैं और ऐसा नॉर्मल जाके भी आप ये कर सकते हैं। पर ये मेडिसिन आपके पास अवेलेबल होना ज़रूरी होता है। कुछ चीज़ें क्या रहती है जो इम्यूनिटी डेवलप करती है, वो हमेशा ही ज़रूरत पड़ता है। और कोई चीज़ होती है जो अभी बुखार के टाइम पे आपको मस्ट है, बुखार या सर्दी खांसी में। जैसे ये अपना अश्वगंधा है, इचिनेसिया हो गया, चिरेता हो गया। तो ये अपना इचिनेसिया क्या होता है, अपना जैसे प्रोटेक्शन के लिए, और अश्वगंधा भी वैसा ही है प्रोटेक्शन के लिए। अब जैसे वो अपना ठंडी के टाइम पे, इस टाइम पे आपको मतलब 10 बूंद पानी, पानी में मिला के 10-10 बूंद एक वन टाइम आप यूज़ कर सकते हैं, तो दिन में एक बार। कभी कैसा इम्यूनिटी डेवलप के लिए है अश्वगंधा, इचिनेसिया। और चिचिरेता भी वैसा, चिरेता जो हो गया, ये अपना जो ये थोड़ा मतलब बुखार है, तो चिरेता बुखार से कम हो सकता है। इससे ये 10 बूंद आप पानी में मिला के पिला सकते हैं, और इससे अपना बुखार कम हो जाता है। और दूसरा, इससे हाँ ये पैरासीटामोल जैसा काम करता है, समझ लीजिए थोड़ा बहुत। इसमें पर 10-10 बूंद आपको थोड़ा मतलब इसमें उतना दिक्कत नहीं रहता कि कोई पैरासीटामोल में जो साइड इफेक्ट होते हैं वो ये सब में नहीं आते ऐसा। बाकी डिटेल्स जो भी आपको ये सब मेडिसिन का जो है ना, वो आपको मिल जाएगा, डॉक्टर से भी मिल जाएगा। और ऑनलाइन आपको आप ये करके भी देख सकते हैं। आपको ऑनलाइन जैसे यूट्यूब में चैनल है, जैसे मैं ज़्यादातर जिनका वीडियो देखता हूँ, जो मेरा मतलब मेरे डॉक्टर जो है वो है डॉक्टर विक्रम। तो विक्रम जी जो है उनका वीडियो आप उसमें देख सकते हो। जो भी होम्योपैथी का जो भी डॉक्टर उन दवाई है, मैं उनसे ही देखता हूँ मोस्टली। और भी डॉक्टर्स का देखता हूँ, पर उनका मैं मोस्टली फॉलो करता हूँ। तो उनसे आप नॉलेज ले सकते हो ऑनलाइन। बाकी इसके बाद ये जो दवाई जो है वो आपको बता देता हूँ। ये अधिकतर इंडिका है, टेंसपोडा है, और ये अपना
ओसिनम है, मतलब ये अधिकतर, मतलब ये हो गया अपना नीम, और एक हो गया अपना गिलोई हो गया, और एक तुलसी। ये तीनों का कॉम्बिनेशन आप मिला सकते हैं, ये आरोग्य कॉम्बिनेशन बन जाता है ये तीनों। इस फिर होते हैं, और बच्चों के लिए ये भी मतलब कॉम्बिनेशन बना के आप रख देंगे ना थोड़ा थोड़ा करके शीशी में, फिर 5 बूंद बच्चों को पानी में मिला के पिला सकते हैं। ये मतलब हर दिन मॉर्निंग में ऐसे ही पिला सकते हैं, एक दिन छोड़ के एक दिन। और नहीं तो बुखार का, जैसे अपना तबीयत खराब है, जैसे आपको लग रहा है कि हाँ वेदर डैम वेदर है, भी बारिश का टाइम है, इसको आप ये तीनों को मिला के रख सकते हैं। 5-5 बूंद बच्चों के लिए, 10-10 बूंद बड़ों के लिए पानी में मिला के पिला सकते हैं। आपको आरोग्य कॉम्बिनेशन आपको ये सब नेट में मिल जाएगा, खाली आपको दवाई का क्या है पता नहीं चलता है, कौन सा दवाई है, कब लेके रखे हो कि नहीं, क्या क्या लेना है। जस्टिसिया जो है ये कफ को ये करने के लिए काम आता है, और बुखार भी कम होता है इससे। जिंजीबर्ग जो है ये भी अदरक का है, इससे भी बुखार भी कम होता है, और भी कई सारे इसके यूज़ है, वो आप नेट में पता कर सकते हो। और दूसरा डॉक्टर से, मतलब किसी भी नेट में, मतलब नेट में क्या सा रहता है, वो इन्फॉर्मेशन तो गलत नहीं देते, हर कोई अपने हिसाब से देते, बट डॉक्टर क्या रहता है वो कई सारे पॉइंट पे बताते। और मोस्टली डॉक्टर विक्रम सर जो है वो बहुत ही अच्छे से बताते हैं, कोई भी मैं जो देखा हूँ होम्योपैथी में, और भी क्या गया कई सारे लोग और भी ज़्यादा अच्छे से बताते हैं, ऐसा नहीं है। तो आप फॉलो करिए, आप सबका सुनिए, ऐसा कुछ नहीं है। अभी ये जो इक्विलिब्रियम, ये जो अपना यूकोरियम पर करके है, तो ये भी अपना 30 CH में है। ये आप 2-2 बूंद ऐसे बुखार के टाइम पे दे सकते हैं, कोई भी फीवर जैसे, तो उसमें ये कम होता है बुखार। मतलब अर्जेंसी में, जैसे आपको जैसे हम लोग फटाक से, मतलब क्या कोई भी बुखार आया है तो सर्दी खांसी हुई तो हम फटाक से डॉक्टर के पास नहीं, 2 दिन देखते हैं शायद कम हो जाएगा, ऐसे ही 2 दिन टाइम पास, मतलब ऐसे ही रह जाते। तो उससे अब ये दवाई ले लीजिए थोड़ा, इससे कोई नुकसान भी नहीं है, और आपको डॉक्टर के पास शायद जाना भी ना पड़े। तो आपको कॉन्फिडेंस आ जाएगा, आप 2-3 बार अगर जैसे समझ लीजिए अब इससे ठीक हो गए, फिर आपको समझ में आएगा हाँ ये काम करता है कि नहीं। तो और इस पर कोई साइड इफेक्ट नहीं है। तो पहले शुरू में तो लगता है शायद काम करेगा भी नहीं, और आप तो 2 दिन वैसे भी दवाई नहीं लेते, वेट करते हो, बढ़ने के बाद ही डॉक्टर के पास जाते हैं। तो क्यों ना दवाइयाँ यही लिया जाए, थोड़ा थोड़ा ले लीजिए। इसका एक प्रॉपर डोजेज रहते हैं, वो आप नेट में चेक कर सकते हो कैसे क्या यूज़ करना है। दवाइयों के नाम पता होना भी ज़रूरी है, तो आप इससे मिला सकते हो, कभी भी किसी को तबीयत खराब है, हाँ मुझे ये दवाई चाहिए, जो भी इसमें से आप रिलेटेड देख सकते हो, इसका ऑप्शंस क्या है। ये डलका मारा है, वेदर चेंज में इसमें आपको ये काम आता है। एलर्जिक जो भी जो काशी होती है वो सब में काम आता है। इपीकॉक है, इपीकॉक आपको जो भी सर्दी को ये मतलब ठीक करने के लिए काम आता है। और ये अपना काली बीज है, काली बीज भी सर्दी के लिए काम आता है। काशी में वो अपना जो भी बुफिंग कफ ये सब में काम आता है। बेलाडोना है, वो भी इन्फेक्शन ये सब के लिए एंटीबायोटिक की तरह काम करता है बेलाडोना। और बाकी ये जो है ये बच्चों का है, ये तीनों, मतलब ये भी एंटीएम, ये अपना एंटीएम टार्ट है, 6 CH में है बच्चों के लिए। बर्निया हलवा है, ये भी 6 CH का है। और ये इपीकॉक, ये भी जैसे इपीकॉक आप इधर भी देखें, इपीकॉक ये 30 CH में है ये सब, और ये इपीकॉक है 6 CH में। और ये मिक्स है कि ई चाइल्ड फार्मूला का है, ये मिक्स लिख के रखा है मिक्स। आप ई चाइल्ड फार्मूला आप नेट में देख सकते हैं, आप कंटिन्यू सुबह मॉर्निंग में 2 बूंद, फिर इवनिंग में 2 बूंद ऐसा पिला सकते हैं। ये मिक्स फार्मूला ऐसा बना के मैंने एक छोटे से डब्बे में ऐसा तूजा उसमें आता है, एक मेडिसिन आता है ये अपना, और इचिनेशिया भी आता है उसमें, और भी 2 मेडिसिन आती है। 4 मेडिसिन का कॉम्बिनेशन करके रखते हैं, ये हमेशा कंटिन्यू आप बच्चों को दे सकते हैं, जैसे इम्यून डेवलप्ड रहता है थोड़ा। और ये एक अपना एक अल्फ़ा कफ के लिए, जो सूखी खांसी के लिए अच्छा है। गीली का कफ के लिए, अपने गीला खांसी के लिए दूसरा भी एक आता है। ये कफ को ये मैंने रखा है, वो ये सूखी खांसी के लिए अच्छा रहता है। और दूसरा आप देख सकते हो ये भी अच्छा है अल्फ़ा कफ। और दूसरा फेरोसिन, ये अपना पैरासीटामोल जैसा है, बुखार में इसमें काम आता है। इसमें बहुत सारी दवाइयाँ मिली हुई है, तो ये एक साथ में, मतलब ये एक चम्मच ऐसा पिला दिए एक बार, तो ऐसा फिर अब फिर से अब आधा घंटे बाद फिर से 1 चम्मच पिला दीजिए। बुखार कम नहीं हो रहा तो फिर से 1 घंटे बाद फिर से 1 चम्मच पिला दीजिए, फिर बुखार कम हो जाता है। इससे पैरासीटामोल जैसा है, जैसे हमेशा तो दवाई नहीं लगता है, एक बार पिला के आप देखिए थोड़ा देर, हाँ स्टार्टिंग में इतना ये नहीं करना, पर कम नहीं हो रहा है तो आप 1-2 बार बढ़ाएंगे तो भी इससे कोई नुकसान नहीं होता है। ये अपना R1 है, R1 कोई भी मतलब इन्फ्लामेशन में काम आता है, जैसे कोई भी अपना इन्फेक्शन हो गया है तो उसमें ये, जब मोस्टली ये तो मतलब इसमें काम नहीं करते लोग, मतलब ये सब, पर कभी कोई भी इन्फेक्शन चीज़ों में, गले में कोई थ्रोट सूज गया है तो उसमें भी ये काम आता है, R1 आ सकता है। और ये अपना
बोनियासन का कॉम्बिनेशन का ये 3 है, स्पॉन्जिया तोस्ता, एकोनाइट है और हाइपर, ये तो 200 पोटेंसी में है। इन तीनों को भी मिला के कॉम्बिनेशन बना के रख सकते हैं। ये बोनियासन का कॉम्बिनेशन आप नेट में देखोगे तो आपको जानकारी मिल जाएगी, डॉक्टर विक्रम सर का ही है। तो ये भी बहुत अच्छा फार्मूला है। ये भी मतलब मोस्टली बड़ों के लिए भी, छोटों के लिए, दोनों बच्चों के लिए भी काम आता है। 2-2 बूंद पीना रहता है और बच्चों के लिए 1 बूंद। तो ये भी बहुत अच्छा है। और ये अपना ये नोज़ल के नाक बंद रहेगा ना, तो ये नोज़ल स्प्रे है, ये बहुत विज़ल का आता है, ये बहुत ही बढ़िया है। और ये भी मतलब इसको आपको बहुत ही बेस्ट है ये ऊपर मतलब इसका दिया हुआ है, तो आपको यहाँ से इसको ये करना है, इसको ऐसा दबाएंगे ना तो ये स्प्रे होता है नाक में, बहुत ही बढ़िया है। जैसे ये थोड़ा अभी है तो ये बहुत ही अच्छा आता है। ठीक है, तो ये अपना आपको अगर ये पूरा दवाई जैसे ये सामने जो दिख रहा है, ये मतलब आपको बुखार, सर्दी, खांसी और इम्यूनिटी डेवलप में भी ये बहुत ही काम आते हैं, ये सब इंक्लूड ऑन। तो रेट तो जो होते हैं, रेट्स इसके बैक साइड में अगर आपको लगता है रेट क्या है, रेट तो कैसा है, आप ऑनलाइन मंगा सकते हो 1 mg से, इससे तो मंगा सकते हो, उसमें आपको रेट कभी कंसेशन भी मिल जाते हैं, उसके अंदर आपको बहुत सारी चीज़ें, तो रेट का कोई फिक्स नहीं रहता है, थोड़ा बहुत कम ज़्यादा होता रहता है। तो वो आप रेट तो देख ही सकते हो, चेक कर लोगे आप। तो बस यही अपना इन्फॉर्मेशन अभी था। ओके, थैंक्स, बाय। आप चाहो तो आपके पास कोई अलमारी है, उसके अंदर भी आप ऐसा कुछ मेडिसिन को ऐसा डिवाइड करके, जैसे बच्चों का ये रहेगा, ये मम्मी का है, ये जैसे अलग अलग, बड़ों के लिए सब एक ही रहेगा, पर उसका कॉम्बिनेशन वाइज ऐसा करके भी रख सकते हैं। तो थोड़ा जगह कम लगे, कोई भी बड़ा अलमारी रहेगा उसके अंदर एक फ्लोर में ऐसा पूरा करके रख सकते हैं। ऐसा अलमारी जैसा मतलब वो सब मेडिसिन को मेरे हिसाब से रख देता हूँ। कोई अर्जेंट केसेस आता है तो उसमें मैं भी सब मेडिसिन को एक बार जो इस बीमारी के ऊपर अभी है तो वो सब मेडिसिन को निकाल लेता हूँ, फिर उसको यूज़ हो जाता है, मतलब 1 दिन का ही काम रहता है वैसा तो। और आप भी ना आपके पर्टिकुलरली कोई भी बीमारी पे आपके जितने भी मेडिसिन है, कोई एक बीमारी, होम्योपैथी में क्या रहता है, कोई भी एक बीमारी का ना मेडिसिन कुछ ज़्यादा रहता है, उसमें अलग अलग स्टेप वाइज अलग अलग मेडिसिन भी रहते हैं, तो ये थोड़ा कभी कभी अपने को याद नहीं रह पाता है ऐसा। तो उसके लिए आप भी क्या करें, ऐसा एक वीडियो बना ले या तो कोई फ़ोटो उठा ले, जितने आपके जो भी मेडिसिन रहेंगे ना एक बीमारी के ऊपर, उसका एक वीडियो या तो एक फ़ोटो रख लेंगे ना, तो आपके लिए वो आसान रहेगा। कभी आप उसको ट्रैक कर सकते हो कि हाँ ये मेडिसिन मेरे पास है तो इसको ऐसे यूज़ करना है। अब यूजिंग लिख के, उस यूजिंग बोल के भी उसका एक वीडियो बना के रख सकते हो, ऐसा आपके पर्टिकुलर यूज़ के लिए। तो चाहे तो आप आपका यूट्यूब में चैनल बना के उस पर उसको उसमें रख के भी रख सकते हो, तो कहीं भी आपको आप भी देख सकते हो और आपके फैमिली में कोई भी उस चीज़ को आपका जो नॉलेज है उसको आप उधर फॉलो कर सकते हैं, जैसे कि सपोज़ मैं कर रहा हूँ।